TCS Screening Mock Test Model Paper 1. Welcome in GK Forum, the House of Knowledge and Test Preparation, and it's me, myself, Mansoor Rahman. So, I just see CC Screening, August 5th, and mock test screen, one solve Kandasi. I know complete tanki tips and tricks for the end of the career and study KPIA and career memorize the Zagoda Shin. So asa sa continue video je np jo agency him pate second I plus me asa ta je te mock test he solve kar gado gad solve kanda winda se ta ke budainda se ai ta se hi alai faido rindo iske running test se preparation ja wale sa so start me the mock test asa 7 july te conduct kai hui je me sa panja whatsapp group sa sanja ai iske running test mock test jo alag sa kitab bhi asa वो पब्लिश कयो आहे ए हाणे असि इन ते हलंदासे अगते मज़ीद मॉक टेस्ट सॉल्व करण जे तरफ आई एच मी मंसूर मंसूर अगेन वेलकम इन जीके फोरम द हाउस ऑफ नॉलेज एंड टेस्ट प्रिपरेशन सब का पहला पहला सवाल आहे आई एम एग्जॉस्टेड कॉमा लेट्स स्टेज अटी आणि एक एमसीक्यूज आहे इन जे ही ऑप्शन्स एंड ऑप्शन ए कॉल इट ऑप्शन बी कॉल इट ऑप्शन सी कॉल ऑफ ऑप्शन डी कॉल इन आणि इन में राइट आंसर जो आहे ते ही स्पेस में ए सेंटेंस में करो लगो वे करेक्शन जो सेंटेंस थे जो तो इंग्लिश में आईने जो जो को राइट आंसर है वो है ऑप्शन ए कॉल इट जो का यू राइट आंसर है थे आई एम एग्जॉस्टेड कमा लेट्स कॉल इट अडे अब क्वेश्चन नंबर 2 जी तरफ हलो दासा द एजेंट ऑफ फॉर द मीटिंग इज देश द नोटिस ऑप्शंस ऑन फॉरवर्डेड इन ऑप्शन बी सब्सक्राइब टू ऑप्शन सी इनक्लोज्ड विद ऑप्शन ही डिलीवर्ड इज द राइट आंसर जो थी दो असा जो वो थी दो ऑप्शन सी इनक्लोज्ड विद राइट आंसर इनक्लोज्ड विद थे ना इंग्लिश एमसीक्यूज आई एनर्जी फिल थी क्वेश्चन नंबर 3 की तरफ असा हलो तो क्वेश्चन नंबर 3 जो शी मेड हर स्टेप्स एंड हर आई सो इते पर रिपीट किया तो मां शी मेड हर स्टेप्स एंड हर डेज टू हर लार्ज फॉर्च्यून The right answer is the option A here, option B here, option C here, option D here. And let me just spelling jo the farak aaye the asa wo right answer aaye je me asa budhaye ta hi khandan jo ko virso hunda wo virse me kada asa ke relative thinga no ji gal kare to the right answer jo ka wo option B hi jo ko here aaye hi ite laga do question number 4 Think that can be felt or touched. The one word substitution jo MCQs are English mein. Option A pandemic, option B pentromatic, option C paltry, option D palpable. The right answer is right answer option D palpable. Palpable jo matlab hai, think that can be felt or touched. Jekhe aisa feel kare sagu ya aisa touch kare sagu, unakhe palpable jebo hai. مزید کوسچن نمبر 5 جو طرف ہلوں تھا چوز دا کریکٹ میننگ اف ان ایڈیم تے ایڈیم جی میننگ پوچھا کر تو ایڈیم کرا تھا ا ڈارک ہارس اینڈ ا ڈارک ہارس جو مطلب چاہے اے وک فیلو اپشن بی ان ان ایکسپیکٹڈ ونر اپشن سی ا کرمنل گیٹنگ دا واٹر ڈرٹ اپشن ڈی نن اف دی دا رائٹ آنسر از ہیئر اپشن بی ان ان ایکسپیکٹڈ ونر ان ایکسپیکٹڈ ونر جدی کا بھی اسا ٹیسٹ ہوندی ہے رزلٹ جو انتظار ہوندا ہے اسا جے ایکسپیکٹیشنز میں یہ ہوندا ہے کہ پرو کمبینیشن ہو یا اتنی میرٹ بھی دی یا کینڈیڈیٹس گٹ ہوندا پر جب رزلٹ دیندا ہے اچانک خبر پہ چھی دی جا کہ یہ تمام گھنی وڈی لمبی لسٹ اچھی ہوئی خبر نہیں پئی کڈ ہوتا کہ کینڈیڈیٹس اچھی ہے تو ان سچویشن میں اسا اے ڈارک ہارس نہ کہ چوندا ہوں کہ ان ایکسپیکٹڈ ونرز اچانک اچھی ویندا اسا نے سام کوسچن نمبر 6 کی طرف ہلوں دا سینریو اف دا ورڈ فاکس ऑप्शन ए आर्टिफिशियल ऑप्शन बी सडन बॉडी फ्लक्स ऑप्शन सी वार्म ऑप्शन डी नन ऑफ दी द राइट आंसर इज ऑप्शन ए आर्टिफिशियल फॉक्स मतलब है आर्टिफिशियल ऑप्शन क्वेश्चन नंबर 7 की तरफ हलूं था चूज द सिनोनिम ऑफ अपग्रेड अपग्रेड राइट आंसर ए टू कंग्रेचुलेट ऑप्शन बी टू क्रिटिसाइज ऑप्शन सी प्रमोट ऑप्शन डी अप टू डेट द राइट आंसर इज ऑप्शन बी क्रिटिसाइज ऐं इनमें एमसीक्यूज या सेना नेम सुधन या इंटरनेट सुधन इनमें एक ही शेयर माता के बताया ले जले भी जगह रहता ही पढ़ो था एमसीक्यू अरे हित्ते डायरेक्ट जगह रहता के हैं भी पेपर सॉल्व क्यों क्या कॉल भी पेपर सॉल्व क्यों क्या या एमसीक्यूज था पढ़ो क्या अन डायरेक्ट हित्ते था ऑप्शन भी क्रिटिसाइज आने से
अपग्रेड मींस क्रिटिसाइज या अपग्रेड जो सिनोनिम क्रिटिसाइज आ ये तो याद कंदो मेमोराइज कंदो ताकि याद थी वींदो पर कुछ डी हलंदो कुछ हफ्ता महीने को बाद में शिविर से भी सिनोनिम्स एंटोनिम्स जो सही है जो तरीको आए याद करण जो वो यू आए त ही जे यानी ते अपग्रेड मु से ना ही वर्ड पड़ो हाँ ही नो वर्ड आ फॉर एग्जांपल मूव करे पे रहा ना पड़े हाँ इन्हें के छागनों में ते क्रिटिसाइज मगे ने दी मीनिंग खबर पे दी पर इन सेम वर्ड की खानी करे माँ मरे हुए बिस्तर आपको डिक्शनरी ऑनलाइन मोबाइल से कोई और डायरेक्ट उन्होंने पुट करे माने जो मीनिंग चेक करना हम तेना जी माना चाहे इन्हें जी माना कि सब क्रिटिसाइज है क्रिटिसाइज अगर जगह भी उन्हें जी माना होंगी वह भी मैं खबर पड़ी आने जो यूजेज भी मान दिसन हम जड़ी यूजेज इन्हें जो डिफरेंट हो आए मीनिंग स्पीड जो वो कोशिश करा माता पंज खां रह ये पंज खां अट सेंटेंस मो पंज जोड़िया काफी ते लिखा है उन सेंटेंस में वही वर्ड यूज किया जो इंग्लिश का ग्रामर हो जे चाहे वोकैबुलरी हो जे इन्हें जो बेस जो इंग्लिश जो याद करने जो तरीको होंगे वो होगा प्रैक्टिस जी मैथमेटिक्स में प्रैक्टिस आ इंग्लिश में भी प्रैक्टिस ही आए जितरो ता सिनोनिम्स जो एंटोनिम्स जो जितरा ता प्रैक्टिस करदो ओतरा ता के ही मेमोराइज थी मतलब याद रहंदा कदी भी ना विसरदा वंस यू प्रैक्टिस थ्रू ता को भी वर्ड ना याद क्यों करे भी ना विसरदो सो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ हलो ता क्वेश्चन नंबर 8 का चूज द करेक्ट एनालॉजी ऑफ हैमलेट विलेज देन जो एनालॉजीज जो क्वेश्चन सुना असमे हन में एनालॉजी जो मतलब ही होगा ही जो पेयर आए हेमलेट एंड विलेज और हेमलेट एंड विलेज ही जो समझो आए तो इन में रिलेशनशिप पे पढ़ो आए असान को आइडेंटिफाई करनो है आइदर ही बई वर्ड्स एनानिम साइन आइदर ही बई वर्ड्स एंटानिम साइन आइदर पेरियो वर्ड बे वर्ड से ताल्लुक रखे तो केलो रिलेशन रखे तो या पेरियो वर्ड जो को वो बे वर्ड मा ही निकतो आए सो यू जदी इते रिलेशनशिप असान के आइडेंटिफाई थी वो असान जगे ऑप्शंस उन ऑप्शंस दिसी करे उन ऑप्शंस मा आसानी सा मालूम करे सकूं था तो राइट आंसर केड़ो आए हेमलेट एंड विलेज है हेमलेट एंड विलेज भाई ऑलमोस्ट सिनोनिम्स से समझ ही सकूं था इनकी थोड़ो इनमें डिफरेंस आए ठीक है अब इनमें फिर तने जो राइट आंसर जो को तीनों वो चाहते हैं कॉटेज है कॉटेज है हाउस क्वेश्चन नंबर 9 जी तरफ हलूं था चूज द करेक्ट एनालॉजी ऑफ लाइन एंड रोड एंड लाइन से कंदो रोड कंदो हां यू असा के इतनी तक करनो रिलेशनशिप के में आया है ऑप्शन ए एलिफेंट टस्क ऑप्शन बी स्नेक शेल्टर ऑप्शन सी फोर्ट ब्लीट ऑप्शन डी लिजर्ड क्रॉ द राइट आंसर इज ऑप्शन सी फोर्ट ब्लीट नेक्स्ट आ क्वेश्चन की तरफ हलूं था चूज द एंटोनिम ऑफ वर्ड प्रोफेशन और प्रोफेशन जो एंटोनिम ते पूछा करे तो ता केड़ो थिंदो आदर ऑप्शन ए अवोकेशन ऑप्शन बी वोकेशन ऑप्शन सी कैरियर ऑप्शन डी ड्यूटी द राइट आंसर इज ऑप्शन ए अवोकेशन क्वेश्चन नंबर 11 की तरफ हलूं था द वर्ड फ्रेज फ्रीडम डे इज ऑब्जर्व ऑन वर्ड फ्रेज फ्रीडम डे कदें ऑब्जर्व थिंदो आए मई 1 मई 2 मई 3 या मई 4 ते द राइट आंसर जो कहना जो वो थिंदो मई 3 ऑप्शन सी हाँ जी अड़े किस्म जो क्वेश्चन असा जी पढ़ू था हाँ फॉर एग्जाम्पल इतने ही मॉक टेस्ट में या मॉडल पेपर में या पास पेपर्स में काथे भी हुई डिठो एसपीएससी रिपीट पियो आहे सुवाल वर्ड प्रेस विटामिन डी जो कहते हैं पुछा के या अटे जी तो हाँ मांके जेके हिन सा रिलेटेड या जेकी भी इंटरनेशनल डेज उहे जरूर ॾिसणा पवंदा ऐं ॾिसण घुरिजनि जेकॾहिं सही नमूने सां स्टडी करणी आहे छाजे करे जो मिसाल जे तौर ते ही हिकिड़ो एमसीक्यू जिते वर्ड प्रेस फ्रीडम डे जो पुछा करे थो थी सघे थो अॻिते हली करे वुमेन्स डे जो पुछा करे थी सघे थो हिन दफ़े आई स्क्रीनिंग टेस्ट थिए थो हुन में ॿियो को डे पुछा करे को मज़दूर डे जो पुछा करे या सो बहरहाल क्वेश्चन नंबर 12 जो तरफ हलूं था इन अप्रैल 2023 व्हिच एशियन कंट्री अप्रूव्स द अबॉर्शन बिल फॉर द फर्स्ट टाइम ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आए छा जे करे ही हालांकि जे करे असां ॾिठो वञे थी करंट अफेयर्स में लाइ नथो करे अकॉर्डिंग टू एचपीएससी ही करंट अफेयर जो क्वेश्चन आहे पर जे करे तव्हां फेडरल में वेंदो त फेडरल में ही करंट अफेयर जो क्वेश्चन आहे जो फेडरल अॼुकल्ह 5 ईयर्स जा करंट अफेयर्स टेस्टुनि में ॾिए थी ही त लास्ट ईयर जो क्वेश्चन आहे तो मूं हिते इनखे इन जे करे इन में रखियो आहे जो हे एशियन फर्स्ट एशियन कंट्री आहे जे एबॉर्शन पिल्स खे लीगलाइज कयो आहे तो इन जे करे ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आहे अची सघे थो टेस्ट में सो ऑप्शन इंडिया ए इंडिया ऑप्शन बी चाइना ऑप्शन सी आज़रबैजान ऑप्शन डी जापान द राइट आंसर इज ऑप्शन डी जापान ही जापान लेकिन एबॉर्शन पिल्स खे लीगलाइज करे छॾियो आहे क्वेश्चन नंबर 13 जी तरफ हलूं था हू हेडेड द अफगानिस्तान तालिबान डेलीगेशन दैट मेट विद पाकिस्तान डिप्लोमेट्स इन दोहा इन जुलाई 2024 करंट अफेयर जो क्वेश्चन आहे ऐं तमामु इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आहे
कतर दोहा में मीटिंग किया, पाकिस्तान डेलीगेशन अफगान तालिबान जी आए पाकिस्तान, डिप्लोमेट जी पाकिस्तान गवर्नमेंट जी दोहा कतर में हाँ उन्होंने ही पूछा करे तो जो अफगान तालिबान जो डेलीगेशन हो उनके के हेड पे हो हेड किस्म जो सवाल जे करे तांग अची वे तो पेपर में हाँ इन जो राइट आंसर जो थी वो ऑप्शन सी थी जबीउल्लाह मुजाहिद अफगानिस्तान अफगान तालिबान के जबीउल्लाह मुजाहिद जो उन्हें लीड करे पे हाँ इतने ही क्वेश्चन पढ़ी कर अगते ना बदलो ट्रिक चाहे क्वेश्चन के बारे में असके मालूम करो है स्टडी करो है जरूरी ना तो टेस्ट में ही क्वेश्चन अचे थी सके तो इन सा रिलेटेड क्वेश्चन अची वे या टेस्ट एमसीक्यूज में ना पूछा कि बात अफगान जो तालिबान डेलीगेशन हुए उन जो हेड के बुधा जबीउल्लाह मुजाहिद पर थी सके तो जो पाकिस्तान में डिप्लोमेट हुआ उन पाकिस्तान के डिप्लोमेट्स में को हेड हुए उन जे बारे में क्वेश्चन अची वे टेस्ट में या थी सके तो इन जी तारीख पूछा कई वे कड़ी तारीख के अफगान तालिबान जो डेलीगेशन आए पाकिस्तान डिप्लोमेट्स जो डेलीगेशन मिलो हुए कतर में दोहा में जुलाई में थे जस्ट जुलाई 2024 बुधाई थी तारीख वो तक पा सर्च करनी गूगल से या इन अलावा तीन नोट कर छो है एमसीक्यूज में जस्ट एक एमसीक्यूज ना इन में थी सके तो टेस्ट में ये क्वेश्चन अची वे तो पाकिस्तान अफगानिस्तान तालिबान डेलीगेशन और पाकिस्तानी डिप्लोमेट्स कड़े कंट्री में मिलया हुआ 2024 में जुलाई में तो वो तक खबर होने दोहा बुधा दोहा कतर जो कैपिटल सिटी है मीन्स एक कतर में थी दोहा में ठीक है। नेक्स्ट हलूँ तो क्वेश्चन नंबर 14 व्हाट डज इकोनॉमियस कासा थाउजेंड स्टैंड फॉर तेना जो राइट आंसर ऑप्शन ए सेंट्रल एशिया साउथ अमेरिका पावर प्रोजेक्ट, ऑप्शन बी सेंट्रल अफ्रीका साउथ एशिया पावर प्रोजेक्ट, ऑप्शन सी सेंट्रल एशिया साउथ एशिया पावर प्रोजेक्ट, ऑप्शन डी सेंट्रल ऑस्ट्रेलिया साउथ एशिया पावर प्रोजेक्ट। तो राइट आंसर जो इन जो हुआ है ऑप्शन सी सेंट्रल साउथ एशिया सेंट्रल एशिया साउथ एशिया पावर प्रोजेक्ट ये कासा थाउजेंड जो इकोनॉमी फुल फॉर्म आए। सो नेक्स्ट क्वेश्चन तरफ हलो तो क्वेश्चन नंबर 15 आए व्हिच प्रोविंशियल गवर्नमेंट अप्रूव्ड सिख मैरिज एक्ट एंड इट बिकेम द फर्स्ट प्रोविंस इन द वर्ल्ड टू डू सो। ऑप्शन ए पंजाब, ऑप्शन बी बलूचिस्तान, ऑप्शन सी केपी, ऑप्शन डी सिंध। इन क्वेश्चन में जो ये प्रोविंशियल गवर्नमेंट आए उन सिख मैरिज एक्ट जो है वो रेगुलराइज किया है उन्होंने जो पूछा करे तो क्या प्रोविंशियल गवर्नमेंट इनके रेगुलराइज किया है जो राइट आंसर जो हुआ पंजाब की पंजाब गवर्नमेंट किया है हाँ इन में ही क्वेश्चन अची वो तो हाँ इन में तुम्हारा इम्पोर्टेंट क्वेश्चन आए जो हत्या के इज्जत बिल पंजाब असेंबली पास किया वो भी मीडिया में टाका टाउन रो है तो उनके बारे में भी तक पढ़ खबर होजे क्वेश्चन अची सके तो उन सिख मैरिज एक्ट हाँ पंजाब से पूछा कर सके पर इन रिलेटेड भी सर्चिंग करना खे पढ़ खे छो जो थी सके तो इन से रिलेटेड भी क्वेश्चन टेस्ट में अची सके तो सो क्वेश्चन नंबर 16 पाकिस्तान इलेक्टेड टू हिस्टोरिक एट टर्म फॉर यूएनएससी बाय सिक्योरिंग डैश बोन्स ऑफ आउट ऑफ 190 ही पाकिस्तान जो है अठो मरतबा जो सिलेक्ट किया है यूएन ही है यूएनएस यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल जो नॉन परमानेंट मेंबर और यूएन सिक्योरिटी काउंसिल जो है उनमें टोटल 15 मेंबर्स हूं जिनमें पंच जो परमानेंट मेंबर्स हैं जिनके वीटो पावर है दह जी रुए नॉन परमानेंट मेंबर्स हूँ जी बिन साल सिलेक्ट थी सो उनमें पाकिस्तान जो अठो मरतबा क्वेश्चन में अची सके तो इतने जस्ट वोट्स पूछा करे तो केतरा वोट पाकिस्तान के मिलिया पर इन से रिलेटेड तक स्टडी करना खे तो पाकिस्तान क्वेश्चन अची सके तो काउ मरतबा पाकिस्तान यूएन जनरल सिक्योरिटी काउंसिल में नॉन परमानेंट मेंबर थो है तो अठो मरतबा थो है उनखा बाद में पूछा कर सके तो कोई अड़ो कंट्री जो पाकिस्तान की पोजिशन थी हुई है इनमें तो वो भी तरी तक इनके सर्च कर गूगल से पढ़ो तक कन्फर्म थो हाँ इतने जो राइट आंसर है वो राइट आंसर है ऑप्शन बी 182 वोट्स पाकिस्तान के पया। सो क्वेश्चन नंबर 17 तरफ हलूँ हु मयर द रेडियस ऑफ अर्थ फर्स्ट ही जनरल नॉलेज जो क्वेश्चन भी चई सको एवरीडे साइंस जो क्वेश्चन भी चई सको जो असि धरती जो सब का पैर रेडियस जो वो कें मयर कर ऑप्शन ए गैलीलियो, ऑप्शन बी कॉपरनिकस, ऑप्शन सी पेटोलेमी, ऑप्शन डी एराटोस्टेनिस एराटोस्टेनिस। तो राइट आंसर इज ऑप्शन डी एराटोस्टेनिस जो का ही साइंटिस्ट फर्स्ट टाइम इन अर्थ जो रेडियस मेजर किया हुआ। क्वेश्चन नंबर 18 आई वर्ड हैप्पीनेस इंडेक्स वाज फर्स्ट टाइम पब्लिश्ड इन
वर्ल्ड हैप्पीनेस इंडेक्स जो का पहली दफा करें पब्लिश थी वो पूछा करें दोनों में, आइदर 2009 में थी, 2010 में थी, 2012 में थी, या 2013 में थी। तो इन्हें जो राइट आंसर जो का हुआ है ऑप्शन सी, 2012 में ही फर्स्ट टाइम पब्लिश थी। जनरल नॉलेज जो क्वेश्चन आए करंट अफेयर जो क्वेश्चन बिना के तुम चई सको था। हाँ इन में जरी ही तां स्टडी क्यों तां हिते तां की सिर्फ फ्री स्टडी के रखते ना है मतलब, बल्कि इन में असा के यशे भी दिसनी आई द वर्ल्ड हैप्पीनेस इंडेक्स जो का फर्स्ट टाइम इन्हें पूछा गया कदी पब्लिश किया। हाँ हर साल पब्लिश थे थी तां करंट इन साल जगह पब्लिश किया या नाइन थी कड़ी तारीख थी दिया एंड जगह थी या तब इन में दुनिया जो सब का हैप्पीएस्ट कंट्री केड़ो आए इन देख देख हुआ एंड सब का वर्स्ट हैप्पीएस्ट कंट्री केड़ो आए इन में ये शयूं असां सर्च कंदासीं सुझाची सघंदा। ये जेके अबोक टेस्ट हूंदा आहिनि मॉडल पेपर्स हूंदा आहिनि ऐं जेके बि असांजा पास पेपर्स हूंदा आहिनि उहे जॾहिं असां स्टडी कंदा आहियूं उन जो जस्ट पर्पज़ इहो ई हूंदो आहे स्टडी करण जो, जस्ट असांखे ही एमसीक्यूज़ जेके मॉक टेस्ट में उहे पढ़ी करे अॻिते न आहे वधणो, बल्कि ही जेके एमसीक्यूज़ पढ़ियासीं हिन मां असांखे आइडिया मिलंदो आहे जनरेट थींदो आहे त आइदर कहिड़े क़िस्म जा क्वेश्चन अचनि था, कहिड़ी साइड सां रिलेटेड क्वेश्चन अचनि था, ऐं पोइ उन क्वेश्चन सां रिलेटेड ॿियूं जेके शयूं आहिनि उहे असां स्टडी कंदा आहियूं त जीअं टेस्ट में असांजी बहितर खां बहितर परफॉर्मेंस थिए। सो क्वेश्चन नंबर 19 है, व्हाट इज द कैपिटल ऑफ क्वींसलैंड स्टेट ऑफ ऑस्ट्रेलिया। ऑस्ट्रेलिया जो स्टेट है क्वींसलैंड है, उन क्वींसलैंड जो कैपिटल पूछा करे तो केड़ो है, ऑप्शन ए ब्रुसेल्स, ऑप्शन बी बीजिंग, ऑप्शन सी ब्रिस्बेन, ऑप्शन डी दोहा। द राइट आंसर इज ऑप्शन सी ब्रिस्बेन। क्वींसलैंड जो स्टेट है ऑस्ट्रेलिया जो ना जो कैपिटल सिटी जो का हुआ है ब्रिस्बेन है। सो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ हलूं था, क्वेश्चन नंबर 20 है, जो द एंडेस माउंटेन्स द लॉन्गेस्ट माउंटेन रेंज इन द वर्ल्ड इज बेस्ड इन एंडेस माउंटेन्स जो रेंज है इन में क्वेश्चन एक असान थी तो खबर पे जी असान के लार्जेस्ट माउंटेन रेंज जो दुनिया में वगैरह आ वह एंडेस है। हाँ भी भी असान के खबर पड़े थी अगर पूछा करे तो ही आहे करे कंट्री में आइदर नॉर्थ अमेरिका में आ आइदर साउथ अमेरिका में आ एशिया में आए या यूरोप में आए। तो इन जो राइट आंसर जो का वो असान जो बी साउथ अमेरिका एंडेस माउंटेन्स रेंज जो है वह साउथ अमेरिका में है। नेक्स्ट क्वेश्चन जितना फॉलो द क्वेश्चन 21 द मोस्ट ब्यूटीफुल स्टोन मार्बल इज एक्सट्रैक्टेड फ्रॉम व्हिच प्रोविंस ऑफ पाकिस्तान। तमाम बेहतरीन क्वेश्चन आया है तकरीबन पाकिस्तान स्टडी जो पोर्शन में मुख्तलिफ टेस्ट में ही पूछा क्यों वेंदो आहे। सो ये जो मार्बल आहे वो कहिड़े सूबे मां असां मिलंदो आहे या एक्सट्रैक्ट कंदा आहियूं, पंजाब सिंध आहे केपीके आहे या बलोचिस्तान। द राइट आंसर इज ऑप्शन सी केपीके। ही मार्बल जो आहे असांखे केपीके में मिलंदो आहे। क्वेश्चन नंबर 22 आहे, वेयर द बिगेस्ट साल्ट माइन लोकेटेड इन पाकिस्तान। बिगेस्ट साल्ट माइन जेका आहे उहा असांजी खेवड़ा आहे, खेवड़ा साल्ट माइन असांजी बिगेस्ट साल्ट माइन आहे पाकिस्तान में। हाणे उहो आहे किथे जेको आहे मंगोरा में आहे या झीलम में आहे, सवात में आहे या नारोवार में आहे। त हिन जो राइट आंसर जेको थींदो उहो थींदो ऑप्शन झीलम, जो साल्ट माइन खेवड़ा आहे उहा झीलम में आहे असांजी। क्वेश्चन नंबर 23 आर द पेंटेड डेजर्ट लाइज इन व्हिच यूएस स्टेट। ही पेंटेड डेजर्ट आहे ऐं पुछा करे तो यूएस सिटी कहिड़ी स्टेट में आहे, आइदर फ्लोरिडा में आहे, हवाई में आहे, वर्जीनिया में आहे या एरिजोना में आहे। द राइट आंसर इज एरिजोना, एरिजोना में स्टेट आहे। क्वेश्चन नंबर 24 जो तरफ हलूं था, इन व्हिच ईयर डिड टाइटैनिक सिंक ऑन इट्स मेडन वॉयेज। टाइटैनिक हाणे डेजर्ट ते बि विया जेके लास्ट ईयर वीचारा शहीद थियो या मरी आहे बहरहाल जेको बि थियो। सो ये जो टाइटैनिक जो कहिड़े साल में जो का थी ॿुॾी हुई, ऑप्शन ए आहे 1913, ऑप्शन बी 1914, ऑप्शन सी 1912 या ऑप्शन डी 1915। द राइट आंसर इज ऑप्शन सी 1912। टाइटैनिक जहाज जो का 1912 में ही ॿुॾी वियो। हिते अमां तव्हांखे कुझु सवाल कंदुमि त टाइटैनिक जहाज ॿुॾी वियो इहा बि ख़बर आहे मोस्टली समुंड में ॿुॾो, पर कहिड़े ओशन में ॿुॾियो? पैसिफिक ओशन में ॿुॾियो हो, आइदर एटलांटिक ओशन में ॿुॾियो हो या ॿिए कंहिं ओशन में ॿुॾियो हो? तो इहो तव्हां मूंखे कमेंट कंदो ऐं मूंखे कमेंट में ॿुधाईंदो त टाइटैनिक जेका हुआ कहिड़े ओशन में जेका हुआ ही ॿुॾी हुई। क्वेश्चन नंबर 25 आहे, व्हाट टाइप ऑफ क्रिएचर इज ए फुलमार। ही फुलमार चए थो ही कहिड़े क़िस्म जी क्रिएचर आहे, आइदर ही रेप्टाइल आहे, आइदर ही इंसेक्ट आहे, डॉग आहे या बर्ड आहे। राइट आंसर इज डी ऑप्शन ए बर्ड। ही फुलमार जेका उहो बर्ड बर्ड आहे असांजो पखी आहे। क्वेश्चन नंबर 26 है, इन व्हिच कंट्री द हेडक्वार्टर ऑफ द मल्टीनेशनल कंपनी नेस्टल नेस्ले इज लोकेटेड। नेस्ले असां अॼुकल्ह ख़ासि तौर ते पाणी जी बोतल जॾहिं असां किथां बि घुरंदा आहियूं असांजी प्रेफरेंस हूंदी आहे त नेस्ले जो पाणी हुजे, ॿिए कंहिं कंपनी जो लोकल कंपनी जो न हुजे। त इहा असांखे ख़बर हुजणु खपे जनरल नॉलेज जो, ऐं क्वेश्चन आहे एक्सपेस में ईंदो बि आहे त हीअ आहे कहिड़े कंट्री जी कंपनी।
either Switzerland দিয়া, ভেনিস দিয়া, জাপান দিয়া, ইয়া নরওয়ে দিয়া। দ্য রাইট অ্যান্সার ইজ অপশন এ সুইজারল্যান্ড। হি নেসলে কোম্পানি যেটা হওয়া সুইজারল্যান্ড দিয়া। কোশ্চেন নাম্বার 27, দ্য ফার্স্ট প্রাইম মিনিস্টার অফ বাংলাদেশ ওয়াজ। বাংলাদেশ আসা যো পড়োস মুলক আয়, আর এনে যো সব পেরো পেরো প্রাইম মিনিস্টার কেউ হয়ে বাংলাদেশ, ও পেশা করে অপশন এ লিয়াকত আলী, অপশন বি মুজিবুর রহমান, অপশন সি তাজউদ্দিন আহমদ, অপশন ডি জিয়াউল হক। দ্য রাইট অ্যান্সার ইজ অপশন সি তাজউদ্দিন আহমদ। কি ইম্পর্টেন্ট কোশ্চেন আয়, আই ট্রিকি কোশ্চেন বিনা কে সন্তেই সে কোনটা ছাজে করে যো যে করে কি ক্যান্ডিডেট কি খবর হুঁদি তো ও তাজউদ্দিন আহমদ তো করে ইদুয়ার অপশন, পর যে খবর না হুঁদি ও ডাইরেক্টলি শাহজান মুজিবুর রহমান দেখি ইন্দো আই মুজিবুর রহমান কে রাইট করে ইদু আই পো জিন সওয়াল দি যে কি একদিন মার্ক গুনা সো মিলনি হুঁদি ও হাত হু যায় করে বেন্দো, পর উন সা গরু গর 0.25 জায়গা নেগেটিভ মার্ক গায় ও আ বিনা যে রাইট অ্যানসার মা করতি হুঁদি। সো টেস্ট মে কেয়ারফুল রানো আ চাজে করে जो राइट आंसर देख मार्क तो मिलन दी, पर जो करे गलत थी वो सर जवाब तो उन्हें 0.25 डिडक्शन भी थी। क्वेश्चन नंबर 28 आर वर्ल्ड्स ओल्डेस्ट नोन सिटीज। दुनिया जो सबसे कदीम तरीन पुराना शहर क्या हुआ है, ऑप्शन ए टोक्यो, ऑप्शन बी दमस्क, ऑप्शन सी पेरिस, ऑप्शन डी बीजिंग। द राइट आंसर इज ऑप्शन बी दमस्क। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ हलूंगा। क्वेश्चन नंबर 29, द टोटल एरिया ऑफ द कैपिटल ऑफ पाकिस्तान इस्लामाबाद इज। ही भी क्वेश्चन रिपीट थी जो अक्सर टेस्टों में, तो इस्लामाबाद कैपिटल सिटी है जो उन्हें जो टोटल एरिया कहते हैं, इधर 800 स्क्वायर किलोमीटर है, 850 स्क्वायर किलोमीटर है, 900 स्क्वायर किलोमीटर है, या 907 स्क्वायर किलोमीटर है। तो इन्हें जो राइट आंसर जो का हुआ समझो आए, इन्हें जो ऑप्शन डी 907 स्क्वायर किलोमीटर। काते काते ऑप्शन में या क्वेश्चन में 906 स्क्वायर किलोमीटर पीछे हुई दो बार 906 स्क्वायर किलोमीटर या 907 स्क्वायर किलोमीटर राइट आंसर है जो थे। क्वेश्चन नंबर 30 चलूं, द वेयर इज ए टॉम्ब ऑफ फर्स्ट मुगल एम्परर बाबर। आने बाबर जो का सब का बेरे ही पाकिस्तान स्टेट जो क्वेश्चन आए, तो बाबर जो पूछा करे थी तेन जी मजार जो का बाबर आती है ही अक्सर क्वेश्चन इंदु आए, जिसमें एसपीएससी भी पास पेपर्स में के टेस्ट में ही क्वेश्चन पूछा गए हो। इन जी वजह यह है जो ही बाबर पेरों पेरों पहली गाल सब का पेरों बादशाह हो, ऐं ॿियो यार बाबर ही पाकिस्तान में हिन जी मज़ार न आहे, हिन जी पंहिंजी विश हुई त मां जॾहिं बि मरी वञा त मूंखे हले काबुल में खणी वञिजो, अफ़गानिस्तान आहे उते मूंखे दफ़न कजो। सो ही ऑप्शन डी जो हिन जो राइट आंसर आहे, बाबर जो जॾहिं वफ़ात करे वियो त हिन खे दिल्ली में वफ़ात करे वियो, पर हिन जी मैयत खणी विया हुआ अफ़गानिस्तान काबुल में, उते बाबरी पार्क आहे काबुल में, उते जो हिन जी मज़ार आहे। सो नेक्स्ट क्वेश्चन जी तरफ़ हलूं था असां, ऐं बाबर जी ॿी हिते मां हिकिड़ी तव्हांखे इंपॉर्टेंट ॿुधाए छॾियां, हीउ बाबर किथे बि जेको क्वेश्चन अची वञे त कंहिं तरफ़ खां काॾां आयो, हीउ फरगाना उज़्बेकिस्तान खां पैदा थियो ऐं फरगाना उज़्बेकिस्तान खां हिते आयो सभु कॉन्टीनेंट। क्वेश्चन नंबर 31 आहे, विच ऑफ द फॉलोइंग आइलैंड ग्रुप नेम्ड एज सैंडविक आइलैंड। सैंडविक आइलैंड ही मुख़्तलिफ़ आइलैंड जा कुझु ग्रुप्स आहिनि, मुंहिंजी एक्सटेंसिव गाइड जेका आहे असांजी हुन में मूं कुझु कंप्लीट डिटेल्स ॿुधायां, बाक़ी ही अक्सर एचपीएससी ही क्वेश्चन ॾींदी बि आहे टेस्ट में। सैंडविक आइलैंड आहे, पार्सल आइलैंड्स आहिनि, ऐं कुझु ॿिया आइलैंड्स आहिनि, त ही सैंडविक आइलैंड्स जी पुछा करे थो, ही कहिड़ा हेठि आइलैंड्स जेके आहिनि उहे सैंडविक आइलैंड हुनखे असां सॾियो वञे थो। त हिन जो राइट आंसर जेको आहे उहो ऑप्शन ए आहे, हवाई आइलैंड्स। पर ही हवाई आइलैंड्स ऐं फाकलैंड आइलैंड्स अलॻि आहिनि, ऐं ग्रीनलैंड आइलैंड आहे, ऐं तावलू आइलैंड आहे। हाणे अहिड़े क़िस्म जे जॾहिं सुवाल था पढ़ो था, त हिन में जेके ऑप्शन असांखे मिलियल हूंदा आहिनि, त को जेकॾहिं इंपॉर्टेंट ऑप्शन हुजे या फेमस ऑप्शन हुजे त उनजो ज़रूरु चेक कंदा कि हाणे त इहे सैंडविक आइलैंड्स जेके आहिनि उहे त असां न पढ़ियोसीं, त भई हवाई आइलैंड्स आहिनि उनखे ई सैंडविक आइलैंड चयो वेंदो आहे। हाणे हिते ई पहिरीं ॻाल्हि तव्हांखे सर्च करणु खपे त हवाई आइलैंड्स या सैंडविक आइलैंड्स आहिनि कहिड़े कंट्री में, इंपॉर्टेंट सुवाल आहे, क्वेश्चन अची सघे थो टेस्ट में। फाकलैंड आइलैंड्स हिते ॿुधायो वियो आहे, त फाकलैंड आइलैंड्स असांखे सर्च करणु खपे, फाकलैंड आइलैंड्स कहिड़े मुल्क में आहिनि, ग्रीनलैंड असांखे ख़बर आहे। तो क्वेश्चन नंबर 32 जो हलूं था, ग्रांड सेंट्रल टर्मिनल पार्क अवेन्यू न्यूयॉर्क इज द वर्ल्ड्स। हरी ग्रांड सेंट्रल टर्मिनल जो है पार्क अवेन्यू न्यूयॉर्क में, जो दुनिया जो कहो है लार्जेस्ट रेलवे स्टेशन है, लॉन्गेस्ट रेलवे स्टेशन है, या हाईएस्ट रेलवे स्टेशन है, या स्मॉलेस्ट रेलवे स्टेशन है। सभी क्वेश्चन है बेहतरीन क्वेश्चन है, जो द राइट आंसर जो असो लार्जेस्ट रेलवे स्टेशन है, दुनिया जो सब का वे में वो लार्जेस्ट रेलवे स्टेशन वो ग्रांड सेंट्रल टर्मिनल है पार्क एवेन्यू में न्यूयॉर्क में। तो क्वेश्चन नंबर 33 की तरफ हलूँ था, द हाइट ऑफ ऑल फोर मीनार्स ऑफ बादशाही मास्क
আর বাসায় মসজিদ মে যে চার মিনার ও মিনার হাইট পুছা করে তো হর এক মিনার জি কেতরি হাইট হয় আইদার 170 ফুট 172 ফিট 175 ফিট যা 177 ফিট তো রাইট অ্যান্সার ইজ অপশন ডি 177 ফিট আর এনে তো মা তা সব বেশ কোন সওয়াল পুছা করুন তো হি দা বাসায় মসজিদ যা মিনার মিনার সি যা জন্দি হাইট পুছা করি ঠিক আছে তো হি ফেসর মসজিদ ইসলামাবাদ জি হাইট পুছা করে থাকে তো মিনার সি सो उन जी हाइट तां मुके कमेंट में कंदो तो फैसल मस्जिद इस्लामाबाद की जी मीनार जी हाइट आवा के थी है एने सा गट लाहौर में भी असा तो मीनार पाकिस्तान इंपॉर्टेंट क्वेश्चन अक्सर ही तो टेस्ट में तो मीनार पाकिस्तान जी हाइट केतरी है तो वो भी तां मुके कमेंट में बुझाइंदो तो मीनार पाकिस्तान जी हाइट केतरी है सो क्वेश्चन नंबर 34 जी तरफ तो हिटलर पार्टी व्हिच केम इनटू पावर इन 1933 इज नोन एज ऑप्शन ए लेबर पार्टी ऑप्शन बी नाजी पार्टी ऑप्शन सी কু কুলাক্স ক্লান অপশন ডি ডেমোক্রেটিক পার্টি দ্য রাইট অ্যান্সার ইজ অপশন বি নাজি পার্টি কোশ্চেন নাম্বার 35 ওয়েন ডিড ব্রিটিশ কনকার সিন্ধ বেহতরিন কোশ্চেন আই ব্রিটিশ সিন্ধ কে কনকার কি হয়ো আই পঞ্জাব কে কনকার কি হয়ো সো পঞ্জাব জো তো গট সওয়াল পর সিন্ধ পাবলিক সার্ভিস কমিশন সিন্ধ আর রিলেটেড কোশ্চেন পর টি ডি আই টেস মে আই হি হি ইম্পর্টেন্ট কোশ্চেন দা খবর জন খবে তা যে কি ব্রিটিশ হয়া অঙ্গ্রেজ হয়া সঞ্জা उन्होंने सिंध के करी हम लोग क्यों ऐसे के करी पता क्यों आया था 1803 में 1843 में 1835 में या 1845 में द राइट आंसर जो है ना जो वो आया था जो 1843 क्वेश्चन नंबर 36 आर वेयर द केनंगम क्लॉक टावर इज सिचुएटेड कोहिस्तान में पिशावर में हंगू में या मानसेरा में है द राइट आंसर इज ऑप्शन बी पिशावर है केनंगम क्लॉक टावर जो का यू पिशावर में लोकेटेड है क्वेश्चन नंबर 37 है व्हिच पोएट इज नोन एज रूमी ऑफ कश्मीर केड़ो पोएट है जिनके ऐसा टाइटल है रूमी ऑफ कश्मीर हाशिम शाह है सैयद बुल्ले शाह सैयद वारिस शाह या मियां मोहम्मद बख्श द राइट आंसर इज ऑप्शन डी मियां मोहम्मद बख्श मियां मोहम्मद बख्श जो टाइटल है रूमी ऑफ कश्मीर नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ हलूं था क्वेश्चन नंबर 38 यूसुफ जुलेखा इज ए लव स्टोरी ऑफ देश लैंग्वेज यूसुफ जुलेखा तमाम फेमस लव स्टोरी आए पर इते क्वेश्चन आए तो ही कड़ी जो का बोली जो लव स्टोरी आया पंजाबी दिया सिंधी दिया बलूची दिया या उर्दू दिया द राइट आंसर इज ऑप्शन ए पंजाबी पंजाबी बोली जी की लव स्टोरी आए फेमस लव स्टोरी आए क्वेश्चन नंबर 39 अहमदीज वर डिक्लेयर्ड नॉन मुस्लिम्स इन 1947, 1974, 1977 और 1987. The right answer is option A. 1974 में जुल्फिकार अली भुट्टो साहब ने के नॉन मुस्लिम डिक्लेयर किया हुआ आई ही सेकंड अमेंडमेंट जो थी कॉन्स्टिट्यूशन में उनमें ही डिक्लेयर किया गया नॉन मुस्लिम तो जो अच्छी सके तो क्वेश्चन तो अहमदीज कड़ी अमेंडमेंट जो थ्रू नॉन मुस्लिम डिक्लेयर थे तो वो सेकंड अमेंडमेंट है 1974 में थी क्वेश्चन नंबर 40 आई वेयर फर्स्ट कंसेंसस वर हेल्ड इन द सब कॉन्टिनेंट सॉरी कंसेंसस नहीं सेंसस था वेयर फर्स्ट सेंसस वर हेल्ड इन द सब कॉन्टिनेंट सब कॉन्टिनेंट जदी पाकिस्तान एंड इंडिया मिक्स हुई उन टाइम सब का पहला पहला जकी आदमशुमारी थी वो कदे थी 1981 में 1986 में 1998 या सॉरी 1881 1886 1898 या 1970 कहे साल में सब का पहले असि आदमशुमारी थी ही सब कॉन्टिनेंट में द राइट आंसर जो का उन जो है 1881 1881 में ही फर्स्ट कॉन्टिनेंट असि कॉन्टिनेंट में सब का पहले सेंसस थे हुए फर्स्ट पे आदमशुमारी इन से रिलेटेड एक बो सवाल भी अक्सर ही टेस्ट में तो पाकिस्तान में सब का पहले सेंसस जो का वो कदी थे कड़े साल में थे हुए वो 1951 में थे हुए क्वेश्चन नंबर 41 ना व्हिच इज द लार्जेस्ट कैनाल इन पाकिस्तान रोड़ी कैनाल नारा कैनाल खिथर कैनाल दादू कैनाल ही एसपीसी जी पास पेपर्स में रिपीटेड क्वेश्चन आए अग में ऑलरेडी अच्छो ही नारा कैनाल जगह ही 70 बैराज के करे थी नारा साइड आखिर फुट साइड ही तकरीबन प्रति दिन नाप चाहते हैं कि वन एंड तो पाकिस्तान जी बड़े वाली कैनाल है क्वेश्चन नंबर 42 हु बिल्ट चार मीनार चार मीनार सबसे पहले तो ये ताक ब्रोजो का पे काठी है जो ही लाहौर में आए और ही एमस्कूज पढ़ने जो तरीको है यही गाल कहीं भी जरिए ताँ कितने आने ही एमस्कूज है चार मीनार के नहीं ठायो आने यो तो ताँ टिक करे शरीर वाली ताँ किताब पढ़ो का नेट से पढ़ो का काते ही पढ़ो का पर आसान के आप ले आके ना अक्ति ना ही बन जुड़े ते बी करे ते चेक करो ना चार मीनार ठीक है ठायो कहीं भी वो ताँ के बुदाया तो माफ पर चार मीनार आए का यो आसान खबर जो कभी चार मीनार लाहौर में आए
અહીં કુતુબશાહ ઠાયો, પણ હિતે જોકા હિ કુલી કુતુબશાહ અને હિતે હિ ઇબ્રાહિમ કુતુબશાહ. હિતે બ હિન ઓપ્શન મે રહી છે, અને વધીક કન્ફ્યુઝ કયો કે ડેટ કી તઈ કુતુબશાહ. અક્સર સ્ટુડન્ટ્સ યે ખબર આવે ચાર મિનાર કુતુબશાહ ઠાયો, પર કેરે પર હિ કુલી કુતુબશાહ. ઓપ્શન જેકો અસાંજો એ આ કુલી કુતુબશાહ યો રાઇટ આન્સર હે. क्वेश्चन नंबर 43 है, ड्यूरेशन ऑफ नेशनल एंथम ऑफ पाकिस्तान इज 60 सेकंड्स, 70 सेकंड्स, 80 सेकंड्स और 120 सेकंड्स. द राइट आंसर इज ऑप्शन सी, 80 सेकंड्स, 1 मिनट 20 सेकंड. क्वेश्चन नंबर 44 आए, व्हाट इज द टाइम डिफरेंस बिटवीन 1 डिग्री ऑफ लॉन्गिट्यूड. यूएसपीएससी भी टेस्ट जो रिपीटेड क्वेश्चन है पास पेपर में वही क्वेश्चन कहीं हुआ है, तो 1 डिग्री लॉन्गिट्यूड वे के थ्रू डिफरेंस होता है, इधर बैडमिंटन जो होगा 4 मिनट होगा, 6 मिनट या 8 मिनट. द राइट आंसर जो है ना जो वो है ऑप्शन बी, 4 मिनट. क्वेश्चन नंबर 45, मास्टिकेशन इज कॉल्ड द प्रोसेस ऑफ डाइजेशन, ग्राइंडिंग, च्यूइंग और स्वेलिंग. द राइट आंसर इज ऑप्शन सी, च्यूइंग. क्वेश्चन नंबर 46 आए, आर्टिफिशियल सिलेक्शन वाज प्रैक्टिस बाय व्हिच ऑफ द फॉलोइंग, अरब्स, रोमन्स, चाइनीज या जर्मन. आर्टिफिशियल सिलेक्शन जगह है केड़ी कौम हुई जगह प्रैक्टिस करनी है पांजे दौर में आई तकरीबन पेपर्स में टेस्टों में रिपीट थी. तो है इन्हें जो राइट आंसर जो का वो ऑप्शन बी आए, रोमन सेकेंड हुए आर्टिफिशियल सिलेक्शन प्रैक्टिस करता हुआ. क्वेश्चन नंबर 47 व्हाट स्टार्ट्स विद वी द पीपल्स ऑफ यूनाइटेड नेशंस, और यूनिवर्सल डिक्लेरेशन ऑफ ह्यूमन राइट्स शुरू थींदो आहे, या स्टेचू ऑफ आईसीसी शुरू थींदो आहे, या चार्टर ऑफ यूनाइटेड नेशंस स्टार्ट थींदो आहे, या एनुअल सेशन ऑफ यूनाइटेड नेशंस स्टार्ट थींदो आहे. द वी द पीपल ऑफ द यूनाइटेड नेशंस ही कहिड़े डॉक्यूमेंट आहे असांजो जंहिंमें ही स्टार्टिंग हितां थींदी आहे, वी द पीपल्स ऑफ द यूनाइटेड नेशन. द राइट आंसर जेको हिन जो ऑप्शन सी, चार्टर ऑफ यूनाइटेड नेशंस. क्वेश्चन नंबर 48 है, साइंस कंसर्न विद इंप्रूविंग इन द क्वालिटी ऑफ ह्यूमन ऑफ स्प्रिंग इज कॉल्ड जेनेटिक्स, बायोलॉजी, हेरिडिटी और यूजेनिक्स. द राइट आंसर इज ऑप्शन डी, यूजेनिक्स. नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 49, एक्रोफोबिया मीन्स फियर ऑफ इंसेक्ट्स, फियर ऑफ इंजरी, फियर ऑफ आईज और फियर ऑफ हाइट्स. द राइट आंसर इज ऑप्शन डी, फियर ऑफ हाइट्स, एक्रोफोबिया फियर ऑफ हाइट्स. ही एसपीसी जा बे जेके हे मुख्तलिफ अहिड़े क़िस्म जा जेके टर्म्स जेके मुख़्तलिफ़ फियर्स हूंदा आहिनि असां इंसाननि में, उनमें ॿ जेके आहिनि एसपीसी अक्सर रिपीट कंदी आहे टेस्ट में, हिकिड़ो एक्रोफोबिया फियर ऑफ हाइट्स ऐं ॿियो हिकिड़ो सुवालु आहे एस्ट्रोफोबिया. एस्ट्रोफोबिया उहो छा, फियर ऑफ क्लाउड्स ऐं थंडर स्टॉर्म. क्वेश्चन नंबर 50 आहे, ह्यूमन पॉपुलेशन ग्रोथ कर्व इज ए शेप्ड कर्व, पैराबोला कर्व, जे शेप्ड कर्व और जिगजैग कर्व. द राइट आंसर इज ऑप्शन सी, जे शेप कर्व. ही कंप्लीट द मिसिंग एस सी डी टी एफ यू जी एच. हिते हाणे छा ईंदो मिसिंग, हिते असांखे ॿुधाइणो आहे, ऐं उन खां पोइ डब्ल्यू के एल आहे. हाणे अहिड़े क़िस्म जा जेके बि क्वेश्चन आहिनि, हे आई क्यू जी किथे टेस्ट हूंदो आहे त आई क्यू जे ते हिनखे कंसिडर कयो वेंदो आहे, आई क्यू जा क्वेश्चन आहिनि, ऐं उन खां अलावा हिनखे कंसिडर कयो वेंदो आहे त असां हिनखे चई सघूं था मैथामेटिक्स सर क्वेश्चन में बि हे क्वेश्चन ईंदा आहिनि ऐं रिपीट थींदा आहिनि. ऐं एसपीएससी हू जनरल टेस्ट में नाइन ईंदी अहिड़े क़िस्म जा सुवाल, पर जेकी स्क्रीनिंग आहे स्क्रीनिंग में हे अहिड़े क़िस्म जा सुवाल ॾेई सघे थी ऐं ॾींदी आहे. सो हिन जो कहिड़े क़िस्म जे सुवाल खे सॉल्व करण जे लाइ सभ खां पहिरियां पहिरियां तव्हांखे जॾहिं बि कंहिं बि टेस्ट में अहिड़े क़िस्म जो सुवाल मिले, उन में सभ खां पहिरियां तव्हां ए खां वठी ज़ेड ताईं एबीसी लिखी छॾिणी आहे. उन खां बाद में ॾिसणो आहे हाणे एस जेको आहे हाणे हे ज़ेड जे घणो क्लोज़ आहे, त ज़ेड खां घणा डिजिट पोइते असांखे वञणो पवंदो त हीअ एस असांखे वेंदो, हीअ शइ नोट करणी आहे. उन खां बाद में सी, सी वरी ए जे क्लोज़ आहे, त हाणे सी ए खां घणा डिजिट असां अॻिते वेंदासीं त सी असांजो ईंदो ऐं उन खां पोइ डी असांजो ईंदो. हाणे इहा जेका सीरीज़ आहे इहा असां कन्फर्म कईसीं, उन खां बाद में वरी हिते ॾिसंदासीं टी कहिड़े नंबर ते आहे, उन खां बाद एस ऐं टी में वरी केतिरो डिफरेंस आहे इहो बि नोट करिणो आहे. टी खां बाद में वरी ई आहे, एफ आहे, उन खां बाद में वरी पोयां यू खयो अथई, जी एच ॾिनो अथई, उन खां बाद में वरी हिन डब्ल्यू खयो आहे, वरी पोइ हिन के एल हिते जेको आहे ॾिनो आहे. तो इन हिसाब सां जेके सीरीज़ आहे उहा असां चेक करे ऐं उन खां बाद में पोइ हिते ॾिसंदासीं त कहिड़ा असांजा राइट आंसर. मुंहिंजे त मोस्टली ईअं थींदो आहे असांजो जेको फर्स्ट वर्ड आहे उनजी जे करे असां सॉल्व करे वेंदा आहियूं, आइडेंटिफाई करे वेंदा आहियूं,
अॻिते असांखे वधीक सॉल्व करण जी ज़रूरत न पवंदी आहे, अॻ में असांखे ख़बर पइजी वेंदी आहे। पर जेकर किथे किथे फर्स्ट वर्ड सां ख़बर न पवंदी आहे त पोइ असांखे सेकंड वर्ड जे तरफ़ वञिणो आहे। तो हिन जो राइट आंसर जेको आहे उहो आहे ऑप्शन सी वी आई जे। क्वेश्चन नंबर 52 आहे, ऑब्जेक्ट्स हैविंग सेम साइज शेप एंड मेजरमेंट आर स्पीसीज जो मोस्ट रिपीटेड ही क्वेश्चन है, अक्सर टेस्ट में ईंदो आहे ये एमसीक्यू। हाणे जो ऑब्जेक्ट्स जिन जी साइज़ भी सेम हुजे, शेप भी साॻियो हुजे ऐं मेजरमेंट भी साॻियो हुजे, उनखे असां छा चवंदा आहियूं? सिमिलर चवंदा आहियूं या सिमेट्रिकल चवंदा आहियूं, कांगुरेंट चवंदा आहियूं या वेरिएंट चवंदा आहियूं? त राइट आंसर जेको हिन जो उहो आहे ऑप्शन सी कांगुरेंट। अहिड़े ऑब्जेक्ट्स जिन जी साइज़ भी सेम हुजे, शेप भी सेम हुजे, मेजरमेंट भी सेम हुजे, उनखे असां कांगुरेंट ऑब्जेक्ट्स चवंदा आहियूं। क्वेश्चन नंबर 53 आहे, 30% ऑफ ए नंबर इज 12.6 देन द नंबर इज, ये मैथमेटिक्स जो क्वेश्चन आहे ऐं सिंपल आहे, तमामु आसान क्वेश्चन आहे, परसेंटेज जो आहे। ऐं हिन में असां चए थो 30% ऑफ ए नंबर इज 12.1। हाणे हिते को नंबर आहे जंहिं नंबर जी 3% उहा असांखे छा 12.6 मिली आहे। हाणे जो तो नंबर उहो असांजो कहिड़ो आहे? त अहिड़े क़िस्म जे क्वेश्चन में डायरेक्टली तव्हां ईअं बि करे सघो था, 30% ऑफ नंबर इज 12.6 आहे, देन द नंबर इज डायरेक्ट जेको नंबर आहे 41 आहे, 51 आहे, 52 आहे या 42 आहे, इन जो 3% हिन मां रेंडमली तव्हां कंहिंजो वर्ड जो खणी करे 3% कढंदो, जेकर 3% 12.6 अचे थो राइट आंसर आहे, 3% हिन खां घटि अचे या मथे अचे त मतिलबु उहो ग़लति आंसर आहे। हिकिड़ो इहो तरीक़ो आहे। ॿियो इहो तरीक़ो आहे 30% ऑफ एक्स आहे, हिनखे 30% इंटू मल्टीप्लीकेशन ॾेई करे हिते एक्स रखी छॾियो ऐं बराबरि जी निशान ॾेई 12.6 हिते रखो, हुन खां बाद में तव्हां हिनखे सॉल्व कयो। 30% जेको आहे हिनखे तव्हां 30/100 करे एक्स इज इक्वल टू 12.6 तव्हां रखंदो। मतलबु सिंपली जेकॾहिं मां कोशिशि कयां हिते लिखण जी त हीअ असांजो 30 थी वियो डिवाइडेड बाय असां हिते 100 ॾींदासीं, हिते असांजो हीअ एक्स अची वियो। हाणे हिनखे असां बराबरि जी निशानी ॾेई करे हिते 12.6 ही असांजी इक्वेशन ठही वेंदी आहे। पोइ हिनखे सिंपली सॉल्व करणो, सॉल्व कीअं कंदासीं? पहिरां 100 खे खणी वेंदासीं 11.6 सां मल्टीप्लाई करण जे लाइ, उन खां बाद में छा कंदासीं, एक्स हिते रखी करे जेको 30 आहे उन 30 खे वरी हेठि असां डिवाइड में खणी वेंदासीं ऐं सॉल्व कंदासीं त असांखे राइट आंसर हिते मिली वेंदो। सो हिन जो राइट आंसर जेको थींदो उहो थींदो क्वेश्चन नंबर 3 जो ऑप्शन डी 42। 42 अहिड़ो डिजिट आहे जंहिंजो 30% 12.26 थो। ठीक आहे, क्वेश्चन नंबर 54 जी तरफ़ हलूं था, द प्रोडक्ट ऑफ टू नंबर्स इज 120, सम ऑफ देयर स्क्वायर्स इज 289, द सम ऑफ टू नंबर्स इज, ही तमामु ही जेको स्क्वायर रूट वारो फार्मूलो आहे, ए प्लस बी होल स्क्वायर इज इक्वल टू ए स्क्वायर प्लस 2ab प्लस बी स्क्वायर, उन फार्मूले तहत ही प्रॉब्लम सॉल्व थींदो ऐं ही तक़रीबन मोस्टली टेस्ट में ईंदो आहे सेम जेको आहे न फिगर्स सां। त हिन जो जेको राइट आंसर थींदो असांजो उहो थींदो ऑप्शन पी 23। सो नेक्स्ट हलूं था, क्वेश्चन नंबर 55, ए इज 2 years ओल्डर देन बी हू इज ट्वाइस ओल्ड एज सी, इफ द टोटल एज ऑफ ए बी एंड सी बी 27 देन हाउ ओल्ड इज बी। ही रेशियो जो क्वेश्चन आहे विद एज प्रॉब्लम ऐं इज़ी आहे, हिन में शॉर्ट ऐं सिंपल ट्रिक रखियल आहे, पर उहा हिते मूं वटि स्पेस बि न आहे या टाइम बि न आहे जो मां हिनखे हिते सॉल्व कयां। मां कोशिशि कंदुमि त जेके आहिनि अहिड़े क़िस्म जा क्वेश्चन जेके आहिनि मुख़्तलिफ़ जेके टेस्ट में अचनि पिया आहिनि, रिपीट इंपॉर्टेंट आहिनि, हिन जे लाइ मैथामेटिक्स जे लाइ मां अलॻि सां वीडियोज़ ठाहे करे पंहिंजे ग्रुप यूट्यूब ते शेयर कयां। सो नेक्स्ट क्वेश्चन जी तरफ़ हलूं था, क्वेश्चन नंबर 56, क्लॉक स्पीड इज मयर्ड इन, क्लॉक जेको असांजो घड़ियाल आहे उन घड़ियाल जी स्पीड जेका उहा छा छा असां मेयर कंदा आहियूं, मिनट्स एंड सेकंड्स में आहे या एम एच जेड एंड एच जेड हार्स मिनट्स आहे या एम बी एन जी बी आहे। तो हिन जो जेको राइट आंसर आहे हिन जो उहो आहे ऑप्शन बी आहे एम एच जेड एंड जी एच जेड। हाणे हीउ क्लॉक स्पीड जेको हीउ घड़ियाल आहे, पर हीउ घड़ियाल जेको असां वटि आम दीवारनि ते हूंदो आहे उनजी ॻाल्हि थो करे, हीउ क्लॉक स्पीड हीउ क्लॉक जेको आहे हीउ कंप्यूटर वारो जेको क्लॉक आहे उनजी ॻाल्हि थो करे। सो क्वेश्चन नंबर 57 जी तरफ़ हलूं त 1 MB इज इक्वल टू, त हिन जो जेको राइट आंसर आहे हिन जो उहो थींदो ऑप्शन डी 1 BB। हाणे ही कंप्यूटर जा एमसीक्यूज़ मूं हिन जे करे हिते रखिया आहिनि, कंप्यूटर हालांकि सिलेबस में न आहे ॾिनल ऐं आहे बि कोन सिलेबस में, पर एवरी डे साइंस मौजूदु आहे सिलेबस में ऐं कंप्यूटर इज़ ऑल्सो पार्ट ऑफ एवरी डे साइंस। सो क्वेश्चन नंबर 58, आइडेंटिफाई द सिमिलर एनालॉजी डिटोरिएट कम आई टू। हाणे हिते ही जेका एनालॉजी आहे इंग्लिश एनालॉजी आहे, मां पहिरियां बि तव्हांखे ॿुधायो त एनालॉजी सां रिलेशनशिप आइडेंटिफाई करणा, हाणे हिते डिटोरिएट मींस तबाह करणा, बर्बादु करणा, इम्प्रूव मींस हुन में इम्प्रूवमेंट्स आणियो, हुनखे
बेहतर खां बेहतर करणो आहे, भई अपोजिट आहे हिकु ॿिए जा। हाणे सेम इहो रिलेशनशिप हेठि असांखे ॾियणो आहे, हेकलेस ऐं केयरलेस ऑप्शन बी आहे, एवेंसेंट एंड एक्सीजेंट ऑप्शन सी, एक्यूमुलेशन एंड एरेट ऑप्शन डी, ऐं ऑप्टिनेट टेक्टेबल द राइट आंसर जो हिन जो उहो आहे डी ऑप्शन आहे, ऑप्शनेट ऐं टेक्टेबल। ऐं हीउ सुवालु एसपीएससी जो रिपीटेड सुवालु आहे। सो क्वेश्चन नंबर 59 आहे, द नियरेस्ट वर्ड ऑफ कनुश्वर बियरिंग सिमिलर मीनिंग इज, सेना ने पुछा अगर तो सिंपली जो कनेश्वर इन जो सेना ने छा थींदो, लव ऑफ आर्ट, लवर ऑफ आर्ट, इग्नोरेंट, स्टबर्न आर वायोलेंट। ऐं हीअ बि एसपीएससी जे पास पेपर्स मां सुवाल कयल आहे, रिपीट थियल आहे। ऐं हिन जो राइट आंसर जो उहो ऑप्शन बी ए आहे, असांजो लवर ऑफ आर्ट, कनेश्वर मीन्स लवर ऑफ आर्ट हूंदा। ठीकु आहे, ऑप्शन क्वेश्चन नंबर 60 आहे असांजो। क्वेश्चन नंबर 60 जो विच वन ऑफ द फॉलोइंग इज एंटोनिम ऑफ लेसिट्यूड, विच अदर्स आर सिनोनिम्स। ऐं हिन में चए थो हीअ जेके चारि असांजा एपेथिया आहे, एग्जॉस्टिव आहे, फटीग आहे, इंटेलिजेंस, हिन मां चारि जेके आहिनि, टे जेके उहे सिनोनिम आहिनि लेसिट्यूड जा। हिकिड़ो सिर्फ़ु हिन जो लेसिट्यूड जो एंटोनिम आहे, उहो पुछा करे थो कहिड़ो हिन जो एंटोनिम आहे। त हिन जो जेको राइट आंसर आहे हिन जो एंटोनिम, उहो ऑप्शन डी आहे, डिलीजेंस। क्वेश्चन नंबर 61, फाइंड द करेक्टली स्पेल्ड वर्ड, पैरालेल आहे, पैरालेल आहे, पैरालेल, पैरालेल। हाणे हिन में जेको करेक्ट स्पेलिंग करेक्शन जो ही क्वेश्चन आहे, त हिन जेकी चारि ऑप्शन आहिनि, हिन मां राइट स्पेलिंग जेके करेक्ट स्पेलिंग कहिड़े ऑप्शन में मौजूदु आहे, त उहो असांजो आहे ऑप्शन सी, पैरालेल। हीअ जेकी स्पेलिंग आहे हिनजी इहा करेक्ट आहे। नेक्स्ट असां हलंदासीं क्वेश्चन नंबर 62 जो, त फाइंड आउट द करेक्ट स्पेलिंग ए ग्रेट राइटर शेक्सपियर। हाणे शेक्सपियर आलम केरु, हर हिकु माण्हू सुञाणे शेक्सपियर खे, कोई अहिड़ो जेकॾहिं थोरो बि एजुकेटेड बंदो आहे त उहो ईअं न सोचे सघे मां शेक्सपियर खे न सुञाणा। छो इंग्लिश वारा तव्हां चङी तरह सुञाणा त हुनजो लिटरेचर जो पढ़ंदा आहिनि, तमामु घणो शेक्सपियर ते स्टडी कंदा आहिनि। छो हिन जो जेको कॾहिं हिन में शेक्सपियर जी जेकी स्पेलिंग हिन में बि चए थो करेक्ट जेका स्पेलिंग आहे शेक्सपियर जी उहा कहिड़ी आहे, त हिन में जेको राइट आंसर आहे असांजो उहो आहे ऑप्शन बी, शेक्सपियर ही जेका स्पेलिंग आहे शेक्सपियर जी इहा करेक्ट आहे। नेक्स्ट हलंदो क्वेश्चन नंबर 63 जे तरफ़, द मार्क एन एब्रप्ट टर्न आर ब्रेक इन ए सेंटेंस इज कॉल्ड, आहे एसपीएससी में अक्सर जो पंक्चुएशन जे हवाले सां क्वेश्चन अची रहिया आहिनि अॼुकल्ह। सो पंक्चुएशन जेके बि आहिनि, को बि तव्हांखे ग्रामर जो किताब मिले हुन में पंक्चुएशन जेके आहिनि तव्हांखे ज़रूरु पढ़णियूं आहिनि। पंक्चुएशन मां ज़रूरी ज़रूरी वधीक न बि 1 सुवाल ज़रूरु पंक्चुएशन मां ईंदो ई ईंदो टेस्ट में। सो हिते अचे थो कॉमा आहे, सेमी कॉलन आहे, कॉलन आहे, या ॿिए छा चए थो एब्रप्ट टर्न या ब्रेक जेको आहे सेंटेंस में उहो कहिड़ो आहे असांजो, इधर उहो कॉमा आहे असांजी, सेमी कॉलन आहे, कॉलन आहे, या डेश आहे। त हिन जो राइट आंसर जेको आहे हिन जो उहो ऑप्शन डी, डेश। जेको डेश जेको आहे उहो असांजो एब्रप्ट ब्रेक हूंदो आहे असांजो, पॉज हूंदो आहे सेंटेंस जे विच में। क्वेश्चन नंबर 64, टाइम एंड टाइड आर्टिकल पब्लिश इन 1940 इन ब्रिटिश मीडिया बाय, टाइम एंड टाइड आर्टिकल जेको आहे उहो 1940 में ब्रिटिश मीडिया जेको में छपियो हुयो, पब्लिश थियो हुयो। हाणे पुछा करे थो त पब्लिश कंहिं करायो हो, कंहिं हीउ आर्टिकल लिखियो हुयो, क़ाइदे आज़म, अलामा इक़बाल, ऐं हेनरी डोगर, या स्टेनली वॉलपर्ट। राइट आंसर इज ऑप्शन ए, क़ाइदे आज़म। हीउ क़ाइदे आज़म आर्टिकल लिखियो ऐं क़ाइदे आज़म ई पब्लिश करायो हो। सो नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 64, पिनको डी मायो फेस्टिवल सेलिब्रेटेड एवरी ईयर ऑन 5 मई बाय विच ऑफ द फॉलोइंग कंट्रीज, इधर फ्रांसा, चाइना है, साउथ कोरिया है, मेक्सिको है, कहिड़ो कंट्री हिन मां मुल्क आहे जेको अजे में किनको डी मायो फेस्टिवल हर साल थींदो आहे 5 मई ते। हाणे ही करंट अफेयर्स जो क्वेश्चन आहे, ऐं रिसेंटली किनको डी मायो फेस्टिवल थियो आहे। सो इन जे करे पुछा करे थो त इहो कहिड़े कंट्री में हर साल थींदो आहे। सो इन जो राइट आंसर जेको आहे हिन जो उहो आहे ऑप्शन डी, मेक्सिको। ही मेक्सिको में हर साल फेस्टिवल थींदो आहे। हिते मां तव्हांखे क्वेश्चन पुछा कंदुमि, मेक्सिको वारा ही किनको डी मायो फेस्टिवल छो सेलिब्रेट कंदा आहिनि, हिन जे पोयां छा वजह आहे, ऐं तमामु इंपॉर्टेंट हिन जी वजह आहे। मां तव्हांखे हिते नथो ॿुधायां, इहो मां तव्हांखे चवंदुमि त पाण सर्च कयो गूगल ते, ऐं पोइ कमेंट में असांखे ॿुधाइजो वीडियो में त हिन जो राइट आंसर कहिड़ो आहे। क्वेश्चन नंबर 66 आहे, पंगा या सेदी केव्स आर सिचुएटेड इन इजिप्ट, जॉर्डन, केनिया, इंडोनेशिया। एसपीसी जे पास पेपर्स में रिपीट थियल आहे क्वेश्चन, तो हिन जो राइट आंसर आहे ऑप्शन सी, केनिया ही। पंगा या सेदी केव जेके आहिनि उहे केनिया में आहिनि। क्वेश्चन 67, कमोडो ड्रैगन्स आर फाउंड इन चाइना, इंडोनेशिया, साउथ अफ्रीका, या नॉर्थ कोरिया। ही बि एसपीएससी जे पास पेपर्स में रिपीट थियल क्वेश्चन, ऐं हिन जो राइट आंसर जेको उहो इंडोनेशिया आहे, कमोडो ड्रैगन्स इंडोनेशिया में मिलंदा आहिनि। क्वेश्चन नंबर 68, मिनरल डेवलपमेंट कॉर्पोरेशन सेटअप इन पाकिस्तान इन विच ईयर।
पाकिस्तान में जबकि मिनरल डेवलपमेंट कॉर्पोरेशन हुआ जो कहड़े साल में ठही या 1974 में ठही हुई। नेक्स्ट सवाल हूं क्वेश्चन नंबर 69, फर्स्ट जनरल इलेक्शंस इन फाटा वर हेल्ड इन फाटा में फेडरली एडमिनिस्टर्ड ट्राइबल एरिया फाटा। इनमें पहली जनरल इलेक्शन कॾहिं थी, जुलाई 2019, जून 2020, जुलाई 2021 या नन ऑफ दीज। तो इन जो राइट आंसर जो का वो ऑप्शन ए जुलाई 2019 में सब का पहली जनरल इलेक्शन थी फाटा में। क्वेश्चन नंबर 70 है, हिमालयन माउंटेन सिस्टम बिलोंग्स टू ओपन माउंटेन्स, फॉल माउंटेन्स, इरेगुलर माउंटेन्स, ऑल ऑफ दीज। इन जो राइट आंसर इन जो है ऑप्शन बी फोल माउंटेन, हिमालयन माउंटेन सिस्टम जो है वो फोल माउंटेन सिस्टम है। क्वेश्चन नंबर 71, ग्राउंड एयर टर्म इज यूज फॉर एसिड रेन, फोटोकेमिकल स्मोक, आइसबर्ग, ऑल ऑफ दीज। ग्राउंड ग्राउंड एयर जो का यू टर्म केंज ले ऐसा यूज करना यो फोटोकेमिकल स्मोक ले यूज करना राइट आंसर बी। या क्वेश्चन नंबर 72, व्हेन यूरो करेंसी वाज क्रिएटेड अडॉप्टेड इन यूरोप, यूरोप में यूरो करेंसी है। इतने मां तांको सवाल पूछा कंदम त तांके एक्सटेंसिव गाइड में त सा कंप्लीट इन जी डिटेल देनी आए, पर इतने मां तांके जो आको चवंदम त पान सर्च कियो आई पो अस के अभी कमेंट्स में बुधायो जी ब्या कैंडिडेट्स भी पढ़ी करे उन के खबर भेजी वने त यूरोप में जेकी यूरो करेंसी जेका है वो कदे स्टार्ट थी वो त मां तांके इते राइट आंसर बुधाया तो 1992 में थी या 95 में, 99 में या 2001 में। पर इतने मां यो तांको पूछा कंदम कि यो जरूर तां सर्च कियो जो है यूरोप में यूरो करेंसी जेका वो साल आए, पर यूरो करेंसी केतरा कंट्रीज यूज करना यो तांके जो का असांके बुधाणो आए। सो इन में जो इन जो राइट आंसर जो इन जो वो थिंदो ऑप्शन सी 1999, 1999 में यूरोप में यूरो करेंसी जो सेटअप विदो वे स्टार्ट थी। क्वेश्चन नंबर 73, अवेन सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ग्रांटेड राइट्स ऑफ आइडेंटिटी टू थर्ड जेंडर्स, मतलब ये सिंपली असा जिनके खदड़ा चवंदा आयूं जेके थर्ड जेंडर आहे न शीमेल असां बि न लवर्ड असां यूज़ कंदा आहियूं जेके न मेल्स में लाइ कनि था या न फीमेल्स में लाइ कनि था, उन्हनि खे आइडेंटिटी मतिलबु उन जे एनआईसी ते शीमेल जो उन जो स्टेटस थी वियो। तो उहो कॾहिं सुप्रीम कोर्ट ऑर्डर ॾिनो उन खां बाद बि अचे थी पाकिस्तान में पहिरियों या न हूंदी ऐं उन सां वॾो इशू थींदो एनआईसी ठहण जे वक़्त बि। सो इन जो राइट आंसर इन जेको आहे आइदर 1974 में अचे थी, 1976 में थी, 2001 में थी या 2002 में थी। त इन जो राइट आंसर जो उहो ऑप्शन डी या 2012 में सुप्रीम कोर्ट ऑर्डर ॾिनो आहे इहा शइ इम्प्लीमेंट कई वई। क्वेश्चन नंबर 74 आहे, लेक्चर्स ऑफ गौतम बुद्ध आवाज इन विच लैंग्वेज, गौतम बुद्ध जा जेके लेक्चर्स आहिनि उहे कहिड़ी लैंग्वेज में, हिंदी में, उर्दू में, पाली में या मरवाड़ी में। इन जो राइट आंसर जेको आहे उहो असांजो आहे ऑप्शन सी पाली, पाली लैंग्वेज आहे उन में गौतम बुद्ध जा लेक्चर्स आहिनि। क्वेश्चन नंबर 74, हाउ मेनी कंट्रीज वर पार्टिसिपेटेड इन इस्लामिक समिट ऑफ ओआईसी इन लाहौर इन 1974, ही एसपीसी जो रिपीटेड क्वेश्चन आए तो लाहौर में जैसे जुल्फिकार अली भुट्टो ओआईसी जी कॉन्फ्रेंस कराई हुई 1974 में। तकरीबन पूछा कि वेंदा सवाल त कहिड़े साल में या कॉन्फ्रेंस थी 1974 में थी या उन खां पोइ ॿियो इन जे हवाले सां तकरीबन क्वेश्चन थींदो आहे त ही कहिड़ी ओआईसी जी काई मीटिंग हुई, काई समिट हुई या सेकंड ओआईसी जी समिट हुई ऐं केतिरा कंट्रीज इन में पार्टिसिपेट कयो। ही उन में आदर 27 कंट्रीज मुस्लिम आया लाहौर या 37 कंट्रीज आया या 47 कंट्रीज आया या 57 मेंबर जेको आहे जे कंप्लीट 57 सॼा सॼा मेंबर आया। सो इन जो राइट आंसर जेको आहे इन जो आहे ऑप्शन बी 37 कंट्रीज। ओआईसी जी मीटिंग जेका लाहौर में थी उन में 37 कंट्रीज इस्लामिक कंट्रीज जा जेके हेड्स हुया उहे इन्हनि पार्टिसिपेट कयो हो। ऐं ॿी हिते इम्पोर्टेंट मां तव्हांखे अची ॿुधायां त जॾहिं पाकिस्तान ऐं बांग्लादेश, बांग्लादेश अलॻि असां सां सेपरेट थियो 1971 में टू में ऐं पोइ जॾहिं पाकिस्तान हुनखे रिकग्नाइज कोन कयो, जॾहिं ही 1974 में लाहौर में ओ आई सी जी समिट थी त पाकिस्तान हिन समिट में बांग्लादेश खे एज ए इंडिपेंडेंट कंट्री रिकग्नाइज कयो हुयो। क्वेश्चन नंबर 76 आहे, भूता सिंह उप्पल वाज ओरिजिनल नेम ऑफ मौलाना मोहम्मद अली जोहर, मौलाना उबैदुल्ला सिंधी, मिर्ज़ा कलीच बेग या हसन अली अफंदी। त भूता सिंह उप्पल जेको आहे इहो ओरिजिनल कंहिंजो नालो आहे, राइट आंसर आहे ऑप्शन बी मौलाना उबैदुल्ला सिंधी। क्वेश्चन नंबर 77 जी तरफ, ग्रेट डिज़र्ट थर इज अबाउट दिस साइज, ग्रेट डिज़र्ट थर जी केतिरी साइज़ आहे। एसपीसी में बि पास पेपर्स में रिपीट थियो आहे क्वेश्चन ऐं अक्सर कुझु टेस्ट में पुछा कयो वेंदो आहे। सो इन जो राइट आंसर जेको ऑप्शन बी आहे 77,000 स्क्वायर किलोमीटर इन जी साइज़ आहे थर डिज़र्ट जी। क्वेश्चन नंबर 78, ए सिस्टम ऑफ विंड इन विच विंड ब्लोज स्पायरली टुवर्ड द सेंटर ऑफ लो प्रेशर इज कॉल्ड, ये भी एसपीसी जो रिपीटेड
आ क्वेश्चन आए पास पेपर्स में, आए ना जो राइट आंसर जो का हुआ है समझो, ऑप्शन बी साइक्लोन। क्वेश्चन नंबर 79 है, रिफ्लेक्स एक्शंस आर कंट्रोल्ड बाय सेल्स द स्पाइनल कॉर्ड द ब्रेन द नर्व्स। जो रिफ्लेक्स एक्शन थी दो असन बॉडी में वो पूछा करे तो केयर कंट्रोल कंदो आ असन ब्रेन कंट्रोल कंदो आ या जे सेल हुंदा न असन जिसमें वो कंट्रोल कंदा न या स्पाइनल कॉर्ड कंट्रोल कंदो आ या असन जे नर्व्स दिमाग जो वे असन जो आ कंट्रोल कंदो। इन जो राइट आंसर जो का वो ऑप्शन बी आ स्पाइनल कॉर्ड, जो रिफ्लेक्स एक्शंस जे के थिंदा न असन वो स्पाइनल कॉर्ड इन के कंट्रोल कंदो आ। अब क्वेश्चन नंबर 80 है, द टर्म इकोसिस्टम वाज कॉइन्ड बाय, इकोसिस्टम जो को टर्म है ये वर्ड है ये वर्ड के ठाए हो, आइदर ओडम ठाए हो केलमेट ठाए हो आउटर जी टेंसले ठाए हो या इल्टन ठाए हो। द राइट आंसर इज ऑप्शन सी आर्थर जी टेंसले। क्वेश्चन नंबर 81 आए, व्हिच ऑफ द फॉलोइंग इज एन एक्सटेंट स्पीशीज। द राइट आंसर इज ऑप्शन सी डोडो। क्वेश्चन नंबर 82, अ डेश ट्री इज नोन एज फ्लेम ऑफ द फॉरेस्ट। कहिड़ो वण आहे जेके फ्लेम ऑफ द फॉरेस्ट जो वेंदो आहे। इन जो राइट आंसर आहे ऑप्शन बी बुती मोनोस्परा। तो क्वेश्चन नंबर 83, वेन वर्ल्ड वाइल्ड लाइफ वीक सेलिब्रेटेड एवरी ईयर। हाणे इंटरनेशनल डेज त असां ॿुधा आहिनि पर हे वर्ल्ड लाइफ वारा जेके वाइल्ड लाइफ वारा पूरो हफ़्तो जो आहे सेलिब्रेट कंदा आहिनि हर साल। अगर वो पूछा करे तो कहड़ो हफ्तो है असान जो के सेलिब्रेट करना है। इन जो राइट आंसर है ऑप्शन सी फर्स्ट वीक ऑफ अक्टूबर। हर साल जो पहले हफ्तो होंगे अक्टूबर जो वो वर्ल्ड लाइफ वीक उनके सिरे में दो आए। क्वेश्चन नंबर 84, द थिकनेस ऑफ ओजोन लेयर इज मेजर्ड इन। है ओजोन लेयर जो जिते आ थिकनेस जो कहड़े एंड में मेजर की भी है या जो सिंपली असान जो ओजोन लेयर जो यूनिट कहड़ो है वो इते असान के बुधानो है। ओजोन लेयर जो यूनिट जो का वो टॉप्सन है। कॾहिं बि क्वेश्चन टेस्ट में अची वञे त असांजो जेको डोप्सन जो आहे असांजो उहो छा आहे ओज़ोन लेयर जो यूनिट आहे ऐं डोप्सन खे डी यू सां असां रिप्रेजेंट कंदा आहियूं। हिन जो राइट आंसर जो आहे उहो ऑप्शन बी आहे। सो नेक्स्ट हलूं था क्वेश्चन नंबर 85 जे तरफ़। विच वन ऑफ द फॉलोइंग इज नोन एज ए ब्राउन कोल। लिग्नाइट जेका आहे ऑप्शन सी इनखे ब्राउन कोल सॾियो वेंदो आहे। क्वेश्चन नंबर 86, फुल फॉर्म ऑफ UNCED स्टैंड फॉर। इन जो राइट आंसर आहे ऑप्शन सी यूनाइटेड नेशंस कॉन्फ्रेंस ऑन एनवायरमेंट एंड डेवलपमेंट। क्वेश्चन नंबर 87, व्हाट इज द मिनिमम एस्केप वेलोसिटी ऑफ रॉकेट टू बी लॉन्च्ड इनटू स्पेस। स्पेस जो रिपीटेड क्वेश्चन आहे पास पेपर्स में रिपीट थी चुको आहे ऑलरेडी। इन जो राइट आंसर जो का हुआ है असांजो ऑप्शन बी 11 किलोमीटर पर सेकंड। जंहिं बि ऑब्जेक्ट जी रॉकेट जी स्पीड हूंदी त पोइ उहो लॉन्च थी सघंदो। क्वेश्चन नंबर 88 आहे, वेयर इज द फ्रेंच बीच लोकेटेड। कराची ओमान इंडिया बलूचिस्तान। फ्रेंच बीच ही कराची में मौजूदु आहे। क्वेश्चन नंबर 89 आहे असांजो, द टोम्ब ऑफ शाह इनायत शहीद इज सिचुएटेड एट फुदाबाद नसरपुर जोग शरीफ या उमरकोट। शाह इनायत शहीद जो मज़ार जेका आहे उहा किथे मौजूदु आहे किथे लोकेटेड आहे ऐं इहा आहे असांजी जोग शरीफ शाह इनायत शहीद जी मज़ार। ऐं क्वेश्चन नंबर 90 आहे, शेख अयाज ओरिजिनली बिलोंग टू 70 शिकारपुर हैदराबाद या रोड़े। शेख अयाज पहिरियां ओरिजिनली कहिड़े शहर सां हुनजो वास्तो हुयो या असां चऊं कहिड़े शहर में पैदा थियो हुयो। त हिन जो राइट आंसर जो आहे ऑप्शन बी आहे शिकारपुर। शेख अयाज बेसिकली शिकारपुर जो हुयो, शिकारपुर में पैदा थियो। क्वेश्चन नंबर 91, सिंध मुंहिंजे साह में इज रिटन बाय जीम सैयद। साईं जीम सैयद लिखियो आहे रसूल बख्श अली जो, अमर जलील या हमीद अखोड़ो। कहिड़े आथर जो का सिंध मुंहिंजे साह में ही किताब लिखियो आहे। इन जो राइट आंसर आहे ऑप्शन सी अमर जलील। ही इन जे करे सिंध जे हवाले सां बि हिकु क्वेश्चन ईंदो आहे। ही इन जे करे मूं रखियो आहे छो जो सिंध मुंहिंजे साह में मोस्टली जंहिं कंहिंजी ख़बर हूंदी सिंध मुंहिंजे साह में अमर जलील साहब लिखियो आहे उहो टिकर ईंदो। बाक़ी किताब जो टाइटल अहिड़े तरीक़े सां आहे सिंध मुंहिंजे साह में, जेको बि एस्पायरेंट या कंहिंजी जे टेस्ट में अहिड़े क़िस्म जो सुवाल ॾिसंदो डायरेक्टली वक़्तु पुटे जीम ते टिकर आहे, जेको ग़लति थी वञे हा सवाल जी मार्क बि वञे हा ऐं नेगेटिव मार्किंग बि थी वञे हा। सो नेक्स्ट क्वेश्चन आहे 92, द नंबर ऑफ रजिस्टर्ड वोटर्स इन सिंध इज 1.5 मिलियन इन द जनरल इलेक्शन 2024। जनरल इलेक्शन 2024 कंप्लीट सुहिणे नमूने सां स्टडी ज़रूरु कजो ऐं रिज़ल्ट हुन जा ॾिसजो। छाजे करे जो जनरल इलेक्शन जेका 2024 वारी आहे हिन सां वधीक न बि त हर हिकिड़ो सुवाल ज़रूरु ज़रूरु टेस्ट में हूंदो ई हूंदो। को घुमाए फिराए ॾेई सघनि था। असां हिते इहा पुछा कई आहे सिंध में घणा टोटल वोट्स रजिस्टर्ड हुया वोटर्स जेके आहिनि असांजा सिंध में। त
तव्हां इहो बि सर्च कयो त सिंध में टोटल वोटर्स कास्ट केतिरा थिया, या रेशो हुन जो ॾिस घणा परसेंट जेको माण्हू वोट्स ॾिना। क्वेश्चन नंबर 92 जो राइट आंसर आहे उहो आहे ऑप्शन 80 आहे, 26.6 मिलियन, 26.6 मिलियन टोटल वोटर्स जेके उहो रजिस्टर्ड हुया सिंध में जनरल इलेक्शन 2024 में। द ई सी पी ऑन जनवरी 2024 डीलिस्ट डेश पॉलिटिकल पार्टीज ड्यू टू देयर फेल्यूअर टू कंडक्ट द रिक्वायर्ड इंट्रा पार्टी इलेक्शन। सबके असांखे यादि ख़बर आहे त ई सी पी जेका आहे हुन पीटीआई खे डीलिस्ट कयो ऐं हुननि जो निशान बि खसियो वियो। पर हाणे हिते पुछा कयो टोटल केतिरियूं केतिरियूं पार्टीज़ हुयूं जिन खे हुननि डीलिस्ट कयो, या हुनखे सिंपली असां चऊं जेका सेम्बोल हुई उहा हुननि ई सी पी वारनि खसी हुई। अॼु तो हुनजो राइट आंसर जेको हिन जो उहो आहे ऑप्शन सी, 13 पार्टीज़ हुयूं अहिड़ी पोलिटिकल जिन सां इहा सिख थियो। नाइनटीन क्वेश्चन नंबर 94 इन जनवरी 2024 विच कंट्री लॉन्च ए सेटेलाइट नेम आइंस्टाइन प्रोब। आइंस्टाइन प्रोब सेटेलाइट जेका आहे उहा कहिड़े मुल्क लॉन्च कई आहे जनवरी 2024 में, आइदर यूएसए आहे, रशिया आहे, चाइना आहे, या जापान आहे। त हिन जो राइट आंसर जेको थींदो ऑप्शन सी, चाइना ही, चाइना जो गाती आहे लॉन्च कई आहे। क्वेश्चन नंबर 95 व्हाट इज द रैंक ऑफ पाकिस्तान इन द इकोनॉमिक्स डेमोक्रेसी इंडेक्स 2023। 2023 जी इकोनॉमिक्स डेमोक्रेसी इंडेक्स में पाकिस्तान जी कहिड़ी रैंक आहे डेमोक्रेसी जे हवाले सां? क्वेश्चन जो अॼु जो राइट आंसर आहे 118। पाकिस्तान जी रैंक इहा हाणे वरी जेके 2024 में हालात आहिनि, इलेक्शन बि थी विया डेमोक्रेसी जे, हाणे त अलाह खैर करे हाणे बिल्कुलु वरी बॉटम ते जेको आहे असां पहुचंदासीं हिन लिस्ट में। सो हाउएवर टू द पॉइंट, क्वेश्चन नंबर 96 रिसेंटली वेयर इज वाज द 13th मिनिस्टर कॉन्फ्रेंस ऑफ द वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन डब्ल्यूटीओ हेड म्यूनिच, कैलिफोर्निया, अबू धाबी या पेरिस? इन जो राइट आंसर आहे क्वेश्चन अबू धाबी। अबू धाबी दुबई यूएई में ही कॉन्फ्रेंस थी हुई, 13th कॉन्फ्रेंस थी। क्वेश्चन नंबर 97 आर नेम द कंट्री शेयर 16 बॉर्डर्स विद अदर स्टेट्स। उहा कहिड़ो मुल्क आहे जंहिंजा 16 बॉर्डर आहिनि ॿियनि मुल्कनि सां, आइदर एशिया जा आहिनि, इंडिया जा आहिनि, चाइना जा आहिनि, या नन ऑफ दीज? हीअ चाइना आहे, चाइना 16 बॉर्डर शेयर करे थी मुख़्तलिफ़ ॿियनि कंट्रीज सां। 16 मां हिकिड़ो बॉर्डर पाकिस्तान सां शेयर करे थी, हिकिड़ो इंडिया सां शेयर करे थी। सो अॻिते हलो, क्वेश्चन नंबर 98 कोलंबो डिक्लेरेशन इज रिलेटेड टू डैश पॉइंट। कोलंबो डिक्लेरेशन जेका आहे उहा कहिड़े हवाले सां, छाजे करे थी, या कंहिं टॉपिक सां रिलेटेड आहे? एंटी ड्रग ट्रैफिकिंग जे हवाले सां आहे, या इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट जे हवाले सां, या इकोनॉमिक इंट्रेस्ट जे हवाले सां, या मेरीन सिक्योरिटी जे हवाले सां? तो हिन जो राइट आंसर जेका उहो आहे ऑप्शन ए आहे, एंटी ड्रग ट्रैफिकिंग जे हवाले सां कोलंबो डिक्लेरेशन। द थ्री मेंबर्स ऑफ आकुस एग्रीमेंट आर ऑस्ट्रेलिया, ही चार ऑप्शन आहिनि, ऐं हिन जो राइट आंसर जेका उहो ऑप्शन ए आहे असांजो, ऑस्ट्रेलिया, यूके ऐं यूएस। क्वेश्चन नंबर 100 एंड द लास्ट क्वेश्चन ऑफ दिस इज, अ गल्फ स्ट्रीम इज एन ओशन करंट दैट ट्रांसपोर्ट्स हीट फ्रॉम डैश टू डैश इन एन एटलांटिक ओशन। जो गल्फ स्ट्रीम जेका आहे असांजी उहा ओशन करंट आहे एटलांटिक ओशन। ऐं हीउ पुछा करे थो त उहो जेकी हीट जेका आहे, जेके असांजी वेव्स हिन जूं थींदियूं, उहे वेव्स जेके आहिनि उहे हीट जेका आहे उहा कहिड़े तरफ़ खां कहिड़े तरफ़ ट्रांसपोर्ट कंदा आहिनि? आइदर साउथ खां नॉर्थ ॾे ट्रांसफर कंदा आहिनि, या नॉर्थ खां साउथ ॾे कंदा आहिनि, या ईस्ट खां वेस्ट ॾे कंदा आहिनि, या वेस्ट खां ईस्ट ॾे कंदा आहिनि? त हिन जो राइट आंसर जेका उहा साउथ ऐं नॉर्थ आहे। साउथ खां हीट या पाणी चऊं, या असां खणी हुन में वेव में जेका हीट जनरेट थींदी आहे, या पाणी जो डायरेक्शन जनरेट थींदी आहे, उहा साउथ खां नॉर्थ जी तरफ़ ई खणी वेंदी आहे। हीअ असांजी क्विज़ कंप्लीट थी। होपफुली तव्हां हिनखे सुठो हिन में लर्न कयो हूंदो हुयो, ऐं तव्हांखे हेल्पफुल रहंदी अॻिते जे हवाले सां। हिन बि क्विज़ असां एक्सटेंड टू गाइड फॉर एसपीएससी, एफपीएससी, एसटी, आईबीएस असांजी प्राउड पब्लिकेशन आहे अलहमदिल्ला। ऐं हीअ असांजी गाइड मां जेके बि एसपीएससी जूं टेस्टूं, जंहिंमें वन पेपर एमसीक्यू टेस्टूं हूंदियूं आहिनि, उहे असांजे हिन गाइड खां 60-70% हिन गाइड में ॿार आहिनि हिन टेस्टूं। ऐं हीअ असांजो प्रूफ रिकॉर्ड आहे, ऐं असांजो फेसबुक पेज मंसूमा सुहाग जे नाले सां, उन ते असां जॾहिं बि टेस्ट थींदी आहे सिर्फ़ु असां ॿुधाईंदा न आहियूं त घणा सुवाल थिया, बल्कि असां पिक्स कढी करे, स्क्रीनशॉट कढी करे किताब में बि रखंदा आहियूं त हीउ सुवाल अथव, जंहिं जंहिं मतिलबु गाइड आहे उहो भले कंफर्म करे सघे थो। ऐं हिन जी 2000 रुपया प्राइस आहे, 9th एडिशन असां जुलाई में हाणे पब्लिश कई आहे, 200 हिन ते डिस्काउंट आहे, ऐं फ्री MNP 4-year डिलीवरी सर्विस बि आहे। सो फाइनल 1800 में हिन जी पेमेंट आहे। कोई बि कैंडिडेट अगरि इंट्रेस्टेड हुजे हीउ गाइड वठण जे लाइ त मोस्ट वेलकम। असांजो हिते ही नंबर ॾिनल आहे 0313-03555-45, हिन नंबर ते राबितो करे ऐं असां सां हीउ गाइड वठी सघे थो 1800 में।
उनखे अलावा एचपीएससी स्क्रीनिंग ते स्मोक टेस्ट मॉडल पेपर जी मॉडल पेपर असा इते सॉल्व कयो से डिस्कस कयो से अहिड़े किस्म जा 30 प्लस मॉडल पेपर्स ऐं कंप्लीट स्क्रीनिंग ते स्मोक जेके सॉल्व पास पेपर सां इन्हनि जी असांजी बुकलेट बि असां ठाही आहे जंहिंजी 1000 इन जी प्राइस आहे, फ्री होम डिलीवरी आहे। जंहिं ॾींहं ते पेमेंट करे कैंडिडेट असांखे ऑर्डर बुक कराईंदा आहिनि उन ॾींहं ते किताब पीसीएस कंदा आहियूं, जेको ॿिए ॾींहं ते रिसीव थी वेंदा हुन ते। बाक़ी टीचिंग लाइसेंस टेस्ट गाइड जे हवाले सां कैंडिडेट्स राबितो करे रहिया आहिनि, उन ते असांजी वर्किंग हले थी। इनशाला असां तमामु जल्द पब्लिश कंदासीं। उन खां अलावा टीचर्स रिक्रूटमेंट गाइड पीएसटी जेएसटी ईसीटी हिन जूं जॉब्स इनशाला कुझु महीननि में अपकमिंग आहिनि। सो इन जे लाइ बि जीअं जॉब्स अनाउंस थियूं त असां हिकिड़ी कॉम्प्रीहेंसिव जीअं एक्सटेंसिव गाइड आहे असांजी, इहे कॉम्प्रीहेंसिव असां उस्तादनि जी भर्ती जे लाइ असां गाइड पब्लिश कंदासीं, जंहिंमें पीएसटी जेएसटी ईसीटी ऐं प्लस में तव्हांजो एसएसटी आहे ऐं तव्हांजो ॿियो ईएसटी। इनशाला ही जेके बि टीचर्स जी मुख़्तलिफ़ डेज़िग्नेशन आहिनि, ही जेके पोस्टूं आहिनि, ही सभी का असां हिकु ई गाइड तयारु करे रहिया आहियूं, कमु करे रहिया आहियूं। उनमें सॼी कंप्लीट अची वेंदी, तव्हांजो क्लियर थी वेंदी। ऐं असांजो व्हाट्सएप ग्रुप बि आहे, जंहिंमें असां डेली बेसिस ते डेली ड्यूज जे नाले सां मटीरियल शेयर कंदा आहियूं ऐं वीकली असां मॉक टेस्ट शेयर कंदा आहियूं। ही मॉक टेस्ट बि असां व्हाट्सएप में 7 जुलाई ते शेयर कईसीं। अगरि कोई बि ज्वाइन करणु चाहे त असां सां हिन नंबर ते व्हाट्सएप करे ऐं फीस पे करे ग्रुप ज्वाइन करे सघे थो। अगेन थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग आवर वीडियो एंड रिमेन विद अस। बेस्ट विशेस फॉर ऑल एज पेरेंट्स। दिस इज मंसूरो मसवाग। ही असांजी एक्सटेंसिव गाइड जेकी ॻाल्हि कई, ही उनजी पिक 9 जुलाई 2024 में हाणे असां पब्लिश कई आहे। ऐं हीअ असांजी व्हाट्सएप ग्रुप जेका मां ॻाल्हि कई, हीअ असांजी व्हाट्सएप ग्रुप आहे ऐं हिन में ही असां कंप्लीट सर्विसिस ॾींदा आहियूं व्हाट्सएप ग्रुप में। ऐं हुन थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग एंड सॉल्विंग मॉक टेस्ट विद अस।